देखी जब उस दैत्य ने निज सेना की हार, तभी प्रकट करने लगा मन के यो उद्गार। हा देव आज किन दोषों से हम पर यह दुख आशेष हुआ, जो नाम बचा था दैत्यों का वह आज सभी अवशेष हुआ। यह कैसी अग्नि राशि धद की प्यार दैत्यों के मंडल में, जिसमें सब तृण के सरिस जले, अब रहा न कोई भी दल में। यह देखो वीर बांकुरों को है पड़े युद्ध में हत होकर, क्यों स्वामी भक्ति दिखलाई है इन लोगों ने जीवन खोकर। हो धन्य तुम्ही ऐ रणवीरों, करनी भी धन्य तुम्हारी है, हे शूर शूरता शूरों की इस शूर पने पर भारी है। तुम सब तो मर कर अमर हुए, फल तुम्हें मिला मन चीता है, पर हार हार करके निशुंभ किस भाग्य दोष से जीता है। मरने को तो मर जाऊंगा, मरने ही आया हूँ रण में, पर नारी से निशुंभ हत हो है यही दुख मेरे मन में। जो जन्मा वह क्या कभी बचा हा बलि काल के तीरों से, पर वही मौत तो सच्ची है जो मिले युद्ध में वीरों से। यह कह कर उस दुष्ट ने भाला लिया उठाए, और देवी जी की तरफ दौड़ पड़ा झुझलाए, पर पहुँच न पाया माता तक। रणवीर बांकुरा बलशाली थक करके फिर बेहोश हुआ, और मिट्टी देह भर की लाली। फिर जब उसको कुछ होश हुआ, तब वह फिर से हो गया खड़ा, और भाले को ऊंचा करके वह फिर माता पर दौड़ पड़ा। पर इधर देवी के धनवा से छोटा एक बाण करारा सा, जाकर निशुंभ के माथे पर बैठा वह खर तर आरा सा। कट करके उसका शीश गिरा, नव से मानो एक तारा सा, और शीशहीन धड़ से छूटा एक शोणित का फव्वारा सा। यह दृश्य देख कर देवों में जय मां का घोष हुआ, और डर डर कर दैत्यों का दल बदहोश और खामोश हुआ। माता के हाथों से मर कर जब रण में वीर निशुंभ गिरा, तो भग्न प्राय होकर मानो दैत्यों का आशा स्तंभ गिरा। जब हाल सुना यह दैत्यों का, तब दैत्य राज भी डोल उठा, और दुख भाव भर कर मन में वह वीर विकल हो बोल उठा। यह कह कर के कह उठा, हो उदास मन शुंभ, हा भाई रण बंकुरे, हा हा वीर निशुंभ, पाऊंगा अब मैं कहां भाई तेरा प्यार। बिना तुम्हारे विश्व में जीना है बेकार। हे भाई जब तुम जूझ गए, और जूझा वंश हमारा भी,
तो निश्चरण में जूझेगा यह भाई शुंभ तुम्हारा भी। मैं इसे जानता हूँ भाई, रण में मैं विजय न पाऊंगा, पर जी कर यहाँ अकेला ही क्या जीवन का फल पाऊंगा। जब भाई बंधु न कोई है और मिटा प्रेम का बंधन है, तो प्राणों से कुछ लाभ नहीं, यह जीवन सूखा जीवन है। इस नीरव निर्जन नगरी में यह शुंभ आज है पड़ा हुआ, जैसे जनहीन मरुस्थल में कोई पादप हो खड़ा हुआ। उस पादप के हरियाने से क्या लाभ विश्व का होता है, सच तो यह है वह जी कर भी अपना ही गौरव खोता है। इससे अब यही इरादा है, बाकी न और अरमान रहे, चाहे न देह में प्राण रहे, पर निज गौरव का ध्यान रहे। यह कह कर जो ही उठा, सजित हो यह वीर, आई तब उसकी प्रिया होकर विकल अधीर। कहा शुंभ ने, हे प्रिय क्यों हो आज उदास, आई हो कैसे यहाँ दैत्यराज के पास। यह सुनकर नारी बोल उठी, मानो वीणा झंकार उठी, या विकल वियोगिनी सी होकर पंचम में पी की पुकार उठी। हे स्वामी मैं क्या सुनती हूँ, तुम आज युद्ध में जाओगे लड़कर एक अबला नारी से, क्या देव अमर कहलाओगे। इतने अपमानों का होना क्या प्राणेश्वर पर्याप्त नहीं है, मेरा हृदय पुकार रहा अब भी जय होगी प्राप्त नहीं। जब जय ही स्वयं अनिश्चित है, तो रण करने का काम नहीं, ठहरो हे हृदयेश्वर ठहरो, अब होगा यह संग्राम नहीं। यह सुन कर के कह उठा, दैत्य राज वर वीर, उचित न है तुमको प्रिय यों होना दिलगीर। तुम दैत्य राज की रानी हो, फिर क्यों यों व्याकुल होती हो, क्यों यों विषाद से रोती हो, क्यों धैर्य चित्त का खोती हो। मेरे सब वीर विनष्ट हुए जब एक एक कर संगर में, तब मैं क्या यों ही पड़ा रहूं कायर सा होकर के घर में। है नहीं हार की चिंता कुछ, इससे ना चित भय खाता है, या तो जय करना आता है या फिर मरना ही आता है। यह सुनकर बाला बोल उठी, मानो करुणा का स्रोत बहा, स्वामी मुझे क्षमा करना जो कुछ अनुचित हो आज रहा। हे हृदयेश्वर आशंका से है चित्त हमारा डोल रहा, नारी ही रण में जीतेगी यह रह रह कर मन बोल रहा। यह भीख मांगती है रानी कुछ, उसके पद का ध्यान करो, प्राणेश्वर पैरों पड़ती हूँ मुझको सुहाग का दान करो।
यह कह कर वह गिर पड़ी चरणों में अकुलाय। प्रेम मग्न हो शुंभ ने उसको लिया उठाए। उत्तरीय से पूछ कर उसके दोनों नैन दैत्यराज कहने लगा समझा कर ये बैन। प्यारियों रो रो कर मन में व्याकुल मत मुझे बनाओ तुम। मैं विजय प्राप्त करके आऊं ऐसा ही आज मनाओ तुम। तेरे इच्छाओं के बल से मेरा नबाल बाका होगा और रण में मेरे कामों से लज्जित ना दूध माँ का होगा। यह कह कर के वह वीर गया रण करने उसको समझा कर। और उधर त्रिया वह बोल उठी मन में व्याकुल हो दुख पाकर। हे जगत पिता हे जगनायक अबला यह आज दुखारी है। पैरों पर तुम्हें सुनाती हूँ जो विनती देव हमारी है। करुणा करके हे देव करो मेरे सुहाग की रखवाली। मेरा सर्वस्व मिटे चाहे पर ना माथे की लाली। इधर त्रियायों दुख से रो रो हुई अधीर और उधर रण के लिए सजा दैत्य वरवीर। चला पहन कर शुंभ वह वीरोचित पोशाक। उड़ा प्रभंजन वेग से मानो गिरी मैनाक। जो दृश्य अभी कुछ दिन पहले देखा था सब नर नारी ने अब वही दृश्य फिर दिखलाया रणशूर शुंभ बलधारी ने। फिर से धनवा का घोष हुआ और फिर से रण निर्घोष हुआ। फिर से जड़ जंगम डोल उठे वह दानव जब ही सरोश हुआ। फिर से उल्का का पात हुआ और फिर से झंझावत हुआ। देवों का दुख बढ़ाने को फिर से पैदा उत्पात हुआ। माता से रण में भिड़ने को इस तरह शुंभ बलवान चला। मानो अपार आंधी छूटी या मानो मेघ महान चला। उसके प्रचंड आघातों से कितने ही तरु समूह टूटे और कांप उठे जड़ जीव सभी उनके नितांत ढाढ़स छूटे। पृथ्वी पर करता हुआ एक बड़ा भूचाल। पहुंचा माँ के पास में शुंभ वीर विकराल। देखी उसने सिंह पर माँ की मूर्ति विशाल। सभी शक्तियां थी खड़ी सन्मुख हो नत भाले। उस समय शांति में सनी हुई माता की मूर्ति मनोहर थी। सब शोभा उस पर बारी थी ऐसी वह शुचि शोभा करती। सिर पर था मंजू किरीट लसा कानों में सोह रहे कुंडल। मानो मेघों की माला में हो चमक रही चपला चंचल।
रत्नों की राशि चमकती थी माँ के तन के सब भागों में। जो शरद सुहावन आने पर खिल उठे फूल वन बागों में। कट में किंकिण थी बाज रही पग में नुपुर झंकार रहे। मानो बसंत में फूलों पर भोरों के दल गुंजार रहे। पैरों की प्रभा देख करके पद्मों का दल सुर जाता था। और मुख मंडल भी लोक माँ का शशि भी फीका पड़ जाता था। देख देख कर देव की मूर्ति मंजु छवि वाने मुग्ध हुआ कुछ देर को शुंभ वीर बलवान। फिर जब थोड़ी देर में हुआ उसे कुछ चेत तब वह बोला बैन ये माँ से रोष समेत। ओ नारी भला बता मुझको क्या तू ही वह सुकुमारी है। पढ़ कर के जिसकी माया में सेना सब कटी हमारी है। यह रूप देख कर के तेरा दैत्यों ने मोह किया होगा। इसलिए मारने में तेरे भरपूर न ध्यान दिया होगा। मैंने नाहक सेना भेजी इसमें मेरा ही अपयश था। रण में तुझ पर जय पाने को मैं शुंभ अकेला ही बस था। यह वेश और यह काम तेरा ओ नारी तू न लजाती है। नारी होकर नर वीरों से लड़ने में शर्म न आती है। कहते हैं कुल बालाओं का लज्जा ही भूषण है भारी। पर तूने कहाँ बहा दी है वह लज्जा अपनी सुकुमारी। नारी क्या कभी लड़ाई में पुरुषों के सम्मुख होती है। तेरा यह काम देख करके लज्जा भी लज्जित होती है। यह सुनकर माँ ने कहा ओ दानव नादान नारी के बल का तुझे हुआ न अब भी ज्ञान। जड़ जंगम उपजाने वाली वह आदि शक्ति है नारी ही। और सबको विनसाने वाली संहार शक्ति है नारी ही। जिसमें भंडार शक्ति का है उस पर क्या नर जय पाएगा। गर दीपक पर पतंग जूझे तो वह खुद ही जल जाएगा। सच कहते हो तुम नारी का लज्जा ही भूषण है भारी। हाँ शोभा कभी न पाती है दुनिया में निर्लज्जा नारी। पर लज्जा क्या लज्जित होगी जब लज्जा ही लुटने को है। और डर पेगी क्या सुकुमारी जब वह खुद मर मिटने को है। जब तुम आकर एक नारी की लज्जा हरते हो बलधारी तो फिर बाहर रण करने की लज्जा क्या रखे सुकुमारी। यह सुनकर कहने लगा वह दानव बलवान कहती है क्यों बैन ये ओ नारी नादान।